मेरी जान तूने मुझको पागल है किया, मेरा लगदा ना जिया तेरे बगैर। तू मान मैं तुझे जाने ना दूंगा, मैं तुझे अपनी बाहों में छुपा के रखूंगा। तू मान मेरी क्या हालत पूरा खत्म है। रॉड प्रेजेंस माफी का एक्सीडेंट हुआ था। Beautiful people, this is living here welcome back to the YouTube channel. Good afternoon guys, well and good. So आप लोग के लिए एक अलग से कंटेंट लेकर आया हूँ। आई गेस आप लोग थोड़ा बहुत लाइक टाइटल प्लस करने तो देखिए पता चल ही चुका होगा। और चलते हैं पर वो आप लोग को एग्जॉस्ट नोट वगैरह भी सुनने को मिलेगा। सो इस लोगों को फुल एंड तक देखते हैं। जिसने अभी तक मेरे चैनल पर नया है सब्सक्राइब नहीं किया गाइस कर लो। एंड मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर फॉलो कर लो, क्योंकि आपका मैं आप सारा कुछ वहाँ पर मिल जाएगा। सो यू गाइस स्टे कनेक्टेड नहीं है इंस्टाग्राम ऑल्सो। टिल देन इतना बात करके कोई फायदा नहीं, डायरेक्टली आप लोग से मोटो ब्लॉग कर मिलते हैं। ओके ऑलराइट गाइस, सो अभी हम निकल चुके हैं फॉर आफ्टरनून राइट। ओके आफ्टरनून भी कह सकते हैं एंड इवनिंग भी कह सकते हैं। अभी चलते हैं एकदम पूरा फटाफट करके, क्योंकि वहाँ पर हमारा भाई मेरी दुख वेट कर रहा है। एंड अभी वक्त टाइम हो रहा है 3:42 इन दी आफ्टरनून या फिर इवनिंग, जो भी बोलो भाई। बट गर्मी बहुत पड़ रहा है। सो लेट्स सी भाई आज क्या होते हैं क्या नहीं। तिल दिन अभी चलते हैं एकदम पूरा सुस्त भाई। ओके भाई इतना गर्मी में व्लॉग करना भाई ख़त्म यार। सो फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, अभी वहाँ पे फ्यूल अप करते हैं एंड फिर निकल जाएंगे राइड की ओर। या अभी हम पहुँच चुके हैं लाल बहादुर को। गर्मी में व्लॉग करना भाई ख़त्म यार। एंड बहुत दिन के बाद आज थोड़ा बहुत वाहन को खोल के चलाएंगे, बिकॉज थोड़ा बहुत प्लान बन रहे कि लाइक बाईपास की ओर भी जा सकते हैं ऐसे कुछ बोल के। टिल देन अभी यहाँ पर रुकते हैं एंड फ्यूल अप करवा लेते हैं। गाइस फ्यूल अप का कार्यक्रम खत्म एंड अभी हम हब ऑफ द वे आ चुके हैं। एंड कैमरा ऑफ करके हब ऑफ द वे हमने कवर कर लिया। बोल ही ये थी कि लाइक कैमरा वाज नॉट ऑन। सो अभी हम ऐसे कुछ जगह पर पहुंच चुके हैं एंड वी आर नियर अबाउट टू रीच द जोगिंद्रनगर ट्रेन स्टेशन। सो वहाँ पर पहुँचते हैं एंड भाई लोग से थोड़ा बहुत मुलाकात करेंगे। एंड मुलाकात करने के बाद हम डायरेक्टली सीधा चले जाएंगे लाइक बाईपास की ओर। एंड द रेयरेस्ट बाइक अंडर 250cc सेगमेंट आप लोगों को दिखाऊंगा, जो कि लाइक आप लोगों ने टाइटल प्लस हमने तो देख ही लिया होगा। सो इतना नहीं बताएंगे, डायरेक्टली लाइक लोकेशन पर पहुंचकर आप लोगों को फुली डिटेल्स के साथ बताऊंगा। ओके सो अभी चलते हैं 7 साउंड। इतना देरी प्लस इतना बात करके कोई फ़ायदा नहीं, पहुंचते हैं वहाँ पर एंड सीन वगैरह रिकॉर्ड करते हैं। ओके एंड वक्त टाइम हो रहा है 3:51 ऑलरेडी। सो बिफोर द सन सेट्स डाउन थोड़ा बहुत फोटोज प्लस रील्स हो सकता है तो। ओके सो मिलता हूँ थोड़ी देर के बाद। टिल देन जुड़े रहिएगा। ऑलराइट दोस्तों, अभी आप लोग से बात करते करते अब हम पहुंच चुके हैं बाईपास को। सो अभी हम जा रहे हैं बदरगंज स्टेशन पर। तो चलते हैं भाई लोग क्या बोलते हैं, एकदम पूरा आज खतरनाक वाला शूट बनने वाले हैं। बट स्टिल अभी तक हम तो पहुंचा भी नहीं लोकेशन पर। बट बिफोर दैट आई एम टू एक्साइटेड। ओके बिकॉज आज फाइनली लाइक क्या पता है कि लाइक वहाँ पर पहुँच के थोड़ा क्या पता है चाहने को भी मिल जाए, बिकॉज दोस्त लोग का है तो फिर देखते हैं भाई लोग क्या खतरनाक करके दिखा पाता हूँ। सो एंड तक देखना इस वीडियो को। एंड जिसने अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया देन भाई लोग फॉलो कर लो। ओके लिंक इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन। एंड इफ यू गाइस वांट अ वीडियो ऑन दिस MT-15 V3 आई मीन लाइक वर्जन 3 बोल के, सो गाइस कमेंट डाउन बिलो। एंड क्या बैक लुक दे रहा है यार, एकदम पूरा सेक्सी लुक। और थोड़ा बहुत ब्रॉड टायर होता देन और भी मज़ा आ जाता। बट ये भी भाई बहुत अच्छा है लाइक स्टॉक टायर के साथ। एंड क्या ये वाबल हो रहा है क्या भाई। ओके सो थोड़ा बहुत लाइक नंबर प्लेट वगैरह यू नो मॉडिफिकेशन करके रखा है भाई ने। एंड आगे का लुक्स लाइक वहाँ पर पहुँच के दिखाता हूँ, बट पीछे का लुक्स खतरनाक दे रहा है। एंड मोर ओवर लाइक एग्जॉस्ट पे भी कलर करवाया होगा भाई ने, इसलिए पूरा फुली ब्लैक हो रहा है। ओके टिल देन अभी चलते हैं भाई लोग क्या बोलते हो। जिसने भी अभी तक लाइक नहीं किया भाई लोग हिट द लाइक बटन एंड कमेंट नहीं किया देन कमेंट कर डालो। सब्सक्राइब नहीं किया देन सब्सक्राइब कर दो। एक दोस्त लोगों के साथ भी थोड़ा बहुत शेयर वेयर मार देना, ताकि हम जल्दी से जल्दी कुछ अनोखी चीज़ें वगैरह लेकर आ पाए बोल के। एंड दिस प्लेस लुक्स वेरी कूल टू मी, बिकॉज ये देखो यहाँ पर है फ्लावर एंड इधर पे ग्रीनरी भाई। लोकेशन पूरा परफेक्ट है। सो आज थोड़ा बहुत लाइक फोटोज वोटोज खींचेंगे फॉर इंस्टाग्राम पर्पस, एपिक फोटोज आएगा। सो गाइस स्टे ट्यून। एंड भाई विंड ब्लास्ट बहुत खतरनाक वाला पड़ रहा है। टिल देन इस ब्लॉग को थोड़ा बहुत एडजस्ट करना, हर ब्लॉग पर ही बोलना पड़ता है, क्योंकि भाई इतना विंड ब्लास्ट के साथ खत्म भाई। ओके एक चीज़ कमेंट करके बोलना कि लाइक मेरे को डेली व्लॉग्स डालना चाहिए या फिर ऐसे ही वन डे आफ्टर करके अपलोड करूँ बोल के, बिकॉज लाइक अभी सीन ऐसे कुछ हो चुके हैं लाइक आई एम जस्ट एडिक्टेड इन टू इट। सो क्या मेरे को फुली लाइक
फुल डेली व्लॉग्स डालना चाहिए या फिर वन डे आफ्टर करके, बिकॉज इतना एडिक्टेड हो चुका हूँ भाई व्लॉग करने को। सोचा कि आप लोगों को पूछ लिया जाए, कमेंट करके बताना, मैं देखूंगा कि लाइक किसका ज़्यादा वोट्स है, मतलब किसका ज़्यादा वोटिंग है। सो उसी को लेकर लाइक वीडियो भी लाइक लेकर आएंगे। एंड अभी हम जाएंगे राइट साइड की ओर, लाइक ट्रेन स्टेशन के पास। अभी इधर को जाना था ना यार, भाई ने पूरा घुमा दिया मेरे को, लेफ्ट इंडिकेटर देकर राइट दे दिया भाई, क्या बताऊं। शिट। ओके, कुछ ऐसा सीन है अभी का। एंड आज इतना कुछ एनर्जेटिक तरीके से व्लॉग नहीं कर पा रहा हूँ, बिकॉज लाइफ में कुछ ना कुछ होता ही रहता है भाई। Here is the Kawasaki Ninja 250R, as you can see it, keys है, वाव ना एकदम पूरा नियॉन कलर भाजा, अभी ऐसा कुछ है कि थोड़ा बहुत सिनेमैटिक वगैरह लेंगे, जो कि हमारा मृदुक्स भाई लेकर दे देंगे। ये देख सकते हैं इसका हालत पूरा खत्म है, as you can see it, ये देखो पैर वगैरह खत्म है, एकदम प्रशुष्ट भाव है। रोड के साथ रोड प्रेजेंस माफी का एक्सीडेंट हुआ था उस दिन, वो तो क्लिप नहीं है मेरे पास, फिर भी देखा था थोड़ा बहुत। तो अभी सीन ऐसा है कि लाइक इसका थोड़ा बहुत क्लिप्स वगैरह रिकॉर्ड करते हैं, बिकॉज फॉर द फर्स्ट टाइम आज सामने में ऐसे कुछ रेयरेस्ट बाइक इन त्रिपुरा देख रहा हूँ। सो थोड़ा बहुत वॉक अराउंड दे देता हूँ। एंड यहाँ पर लगा हुआ है एक एग्जॉस्ट, जो कि ये तो लगता है लाइक अराउंड 5 वगैरह में, बट कोई नहीं। ओके गाइस, ये चेक करो, दिस इज द स्पीडोमीटर एंड दिस इज द आरपीएम। ओके, ये आरपीएम मीटर है एंड ये तो आप लोगों को पता है लाइक फ्यूल गेज एंड आफ्टर ऑल लाइक टेम्परेचर वगैरह। सो बेसिक थिंग्स देखकर मेरे को मालूम नहीं इस बाइक का, बट इन थोड़ा बहुत लुक एंड फील आप लोगों को दे रहा हूँ। तो एग्जॉस्ट वगैरह भी सुनेंगे, आई गेस या डीवी किलर वगैरह खोल के रखे हैं भाई ने, एज यू कैन सी इट। एंड दिस बाइक इज इंपोर्ट फ्रॉम आई गेस दिल्ली से मंगाया हो, सही नहीं है भाई। ओके, तो थोड़ा बहुत लाइक ऑनर के साथ भी बातें वगैरह करेंगे एंड आफ्टर ऑल आप लोगों को भी शेयर करके दिखाता हूँ। कि देन अभी थोड़ा बहुत सिनेमैटिक शॉट वगैरह ले लेते हैं, सिनेमैटिक शॉट के बाद आप लोगों को इसका एग्जॉस्ट नोट वगैरह सुनाता हूँ। कि देन जुड़े रहिए इस ब्लॉग के साथ। तू मान मेरी जान, मैं तुझे जाने ना दूंगा, मैं तुझको अपनी बाहों में। सिनेमैटिक वगैरह देख लिया होगा, जो कि हमारा मृदुक भाई ने शूट करके दे दिया था। मृदुक नहीं है, मृदेक से भाई। ओ भाई, मृदेक से भाई फॉलो कर लो भाई को भी। सो सीन थोड़ा बहुत ऐसे कुछ हो जाता है, बिकॉज लाइक स्पेलिंग में थोड़ा बहुत प्रोनाउंसिएशन मिलता नहीं है। सो ओके, लेट्स कम बैक टू द पॉइंट। सीन अभी ऐसा है कि लाइक इसके साथ थोड़ा बहुत लुक एंड फील तो दे दिया आप लोगों को। सो अभी के सीन ऐसा है कि लाइक एग्जॉस्ट नोट वगैरह सुनाएंगे एंड थोड़ा बहुत चला कर देखेंगे, एक दो गेड़ियाँ मार कर देखेंगे, बिकॉज फॉर द फर्स्ट टाइम कुछ अलग सा ब्रांड आया है कैमरा के सामने, चला कर देखेंगे। फील प्लस लुक्स तो भाई बनता है ना। टिल देन आप लोगों को थोड़ा बहुत एग्जॉस्ट नोट वगैरह सुना देता हूँ। ओके, चेक दिस आउट गाइस। लाइक ऑनर है हमारा अनुज भाई, यहाँ पर देख सकते हैं। सो आज भाई ने थोड़ा बहुत हेल्प किया कि लाइक बाइक पे थोड़ा बहुत वीडियो बनाएंगे बोल के। सो अनुज थोड़ा बहुत एग्जॉस्ट नोट वगैरह सुना करो गाइस। अभी ऐसा कुछ है कि लाइक यहाँ पर फुल थ्रोटल नहीं दे सकते, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा बहुत लाइक रेलवे का पुलिस वगैरह है। तो इसी कारण थोड़ा बहुत रेस्ट्रिक्शन से हम यहाँ पर वीडियो कर रहे हैं। लेकिन अभी लाइक दूसरे लोकेशन पर चलते हैं, आप लोगों को सुनाता हूँ। एंड हमारा एमटी भाई पूरा चार्ज हो चुका है व्हीली देने को, कहीं इसका ना कंटेंट बन जाए, बिकॉज लाइक फर्स्ट सीन में मेरे को ही ठोक देता है यार, क्या बताऊँ आप लोगों को। एंड ये चेक करो गाइस, फिर से लग चुका है भाई, खत्म टाटा बाय बाय। ऐसे भाई चलते हैं नेक्स्ट लोकेशन पर। फर्स्ट टाइम फुल फेयरिंग बाइक चला रहा हूँ, वो भी निंजा 250R भाई, चला कर दिखा भाई, बड़ा फास्ट है भाई, ब्रेक का भाई, कभी भी बाइक नहीं चलाया था भाई, बहुत अच्छा है भाई। ऑलराइट गाइस, थोड़ा बहुत हमने भी फील ले लिया चला के। एंड इतना तो कुछ अच्छी तरीके से नहीं चला पाया, बिकॉज यहाँ पर शॉर्ट डिस्टेंस में ही चलाया, बिकॉज लाइक थ्रोटल बहुत आवाज़ करते हैं, इसी कारण यहाँ पर नहीं हो सकता। अभी दूसरे और लोकेशन पर मूव हो रहे हैं। एंड भाई क्या बताऊँ आप लोग को, इतना से चलाने के बाद भी जो फील मिलता है ना भाई, फॉर द फर्स्ट टाइम आज कावासाकी 250R को चलाए हूँ एंड बहुत मज़ा आया। प्लस आज थोड़ा बहुत फील हुआ कि भाई हमने भी लाइक कावासाकी ब्रांड का थोड़ा बहुत लाइक बाइक्स वगैरह चलाया, जो कि लाइक लो सीसी का बाइक हो, फिर भी लाइक दिस इज पैरेलल ट्विन इंजन। अभी चलते हैं, लाइक फोटोज़ वगैरह आप लोगों को देखने को मिल जाएगा इंस्टाग्राम पे। जिसने भाई तक मेरे को फॉलो नहीं किया, मेक श्योर यू फॉलो इंस्टाग्राम, लिंक इज गिवन इन डिस्क्रिप्शन। सब कुछ वहाँ पर सारा अपडेट्स मिल जाएगा अकॉर्डिंग दिस बाइक। ओके, अकॉर्डिंग दिस बाइक। सो टिल देन अभी मूव करते हैं नेक्स्ट लोकेशन पर, डायरेक्टली वहाँ पहुँच कर आप लोग को आप भी देता हूँ। दूसरों के रबर गर्दन में आके ये सब कुछ भाई, क्या
चल रहे हैं यार। ओके तो अभी मूव करते हैं डायरेक्टली लाइक एग्जॉस्ट नोट की ओर एंड आप लोग से वहाँ पर ही मिलेंगे। ओके आप लोगों ने सुना होगा निंजा 250R का एग्जॉस्ट नोट विद एग्जॉस्ट। ओके सो इफ यू गाइस हैव एंजॉयड डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया देन आपकी भाई लिखनी ना तोंदर कोला बाजू को सपोर्ट करो। इतना मेहनत करके आज एक ब्लॉग बनाया ना एंड स्पेशल थैंक्स टू आवर ब्रदर मृदक्स क्योंकि इसने बहुत हेल्प किया आज ये ब्लॉग बनाने को एंड अनुज चले जा चुके हैं बिकॉज उसको भी थोड़ा बहुत काम था। तो अभी हम भी निकलते हैं घर की ओर एंड लाइक घर पहुंच के इस वीडियो को एंड करते हैं एंड फोटोज वगैरह इंस्टाग्राम पे देखने को मिल जाएगा। तो मेक श्योर यू गाइस फॉलो मी इंस्टाग्राम, लिंक इज गिवन इन डिस्क्रिप्शन। तो डायरेक्टली घर पहुंच के मिलते हैं। ओके गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों ने एंजॉय किया है देन लाइक करना मत भूलना, नहीं तो सब्सक्राइब कर दें। जिसने अभी तक कमेंट नहीं किया कमेंट करके बताओ कि आप लोग को आज का कंटेंट कैसा लगा एंड इनकमिंग ब्लॉग आप लोग को सुनने को मिलेगा द सिम्फनी ऑफ इनलाइन 4 एग्जॉस्ट वगैरह आ चुका है। इतना तो कुछ आप लोगों को खुल के नहीं बताऊंगा। आप लोग आइएगा इन नेक्स्ट ब्लॉग देखिएगा एकदम पूरा फुल पावर के साथ। एंड जिसने अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं है फॉलो कर लो बिकॉज वहां पर सारा कुछ अपडेट्स यूट्यूब से पहले मिल जाता है। टिल देन इस ब्लॉग को यहीं पर समाप्त करते हैं। थैंक यू फॉर नेक्स्ट ब्लॉग। बाय बाय, टेक केयर, पीस।